Hello friends, a new video from Salman Dairy Farm. Top quality, pure गिर cow for sale in Hyderabad. First lactation. देख सकते हैं आप लोग, फर्स्ट लैक्टेशन 9 months प्रेग्नेंट, डिलीवरी इन 10 to 15 days. बहुत ही बढ़िया गाय है, 10 से 15 दिन में डिलीवरी होगा इसका. फर्स्ट लैक्टेशन, मिल्क कैपेसिटी 8 to 10 लीटर्स, प्योर गिर, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी वाली गाय है. देख सकते हैं आप लोग. हम देखिए इसका गलकम्बल, सींग, माथा बहुत ही शानदार, एकदम टाइट बॉडी है इसकी, बहुत ही बढ़िया गाय है. फॉर मोर डिटेल्स प्लीज़ कॉन्टैक्ट 7288899974. सलमान भाई, बहुत ही शानदार गाय है. देख सकते हैं आप लोग, इसको आके चेक करिए, एकदम शांत गाय है. For more details, please contact. Thank you for watching. Location Chanangutta X Road near Falaknuma Bridge.